समस्त को नमस्कार। जय जगन्नाथ। चलतु आज बुली जावा केउझर जिले में प्रकृतिर एक सुंदर दान, प्राकृतिक सौंदर्य भरपूर मनलोभा परिवेश और बैतरणीर धारे धारे जाइथिबा भीमकुंड को पुराण किंवदंती अनुसार पांडव मैंने जितेबाला अज्ञातवास आसी से भीम को गाधोवाई जल अभाव होता से गदारे प्रहार कर कुंड को सृष्टि करते। 5 पांडव एठारे स्नान करते। कुंडर नाम भीमकुंड होइछि। जदि मो वीडियो आपको भल लगी था मो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और शेयर करेंगे। धन्यवाद।